Hello everyone, welcome to Manavar Education. So this session is basically about the B.Ed. entrance examinations. So in this session we are going to discuss about the general knowledge, expected question, most important and expected questions जो है उसके बारे में हम discuss करेंगे. So this is the set one of general knowledge. और ये जो set हमने बनाया है वो पिछले साल के जो questions हैं, previous years जो question हैं उनके pattern को देखते हुए, और सबसे important question जो है that is included in this session. So if you want your systematic preparation for the B.Ed. examination, you can enroll in our coaching institute, that is Manavar Education. So these are the offline center. If you are residing in Mumbai, you can visit here in Basai, Dadar, Borivali, Thane, Andheri and Pune coming soon. So if you are residing outside the Maharashtra, outside the Mumbai, you can contact these online courses on this number. So इस number पर आप contact करके online courses भी ले सकते हैं. और आप अभी नए हैं इस channel पर तो इसको subscribe कर लीजिए और जो है video को like कीजिएगा और नीचे description box को check कीजिएगा, वहाँ पर आपको link मिल जाएगा. वहाँ से जो है आप direct जो है site पर जा सकते हैं. So you can find the link there description box में. और ये भी जो है हमारे social media site है, यहाँ पर regular अपडेट जो है हम लोग करते रहते हैं. सो यू कैन सब्सक्राइब अवर चैनल्स ऑन वेरियस इंस्टा, यूट्यूब, टेलीग्राम, फेसबुक, सब पे जो है आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा. सो लेट्स स्टार्ट दिस सेशन. हम लोग इस सेशन को स्टार्ट करते हैं. यहाँ पर जो है आपको इन्वॉल्व करने में जो है बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेगी. यू कैन वीडियो लेक्चर, मॉक टेस्ट, बुक्स, मेंटरशिप एंड स्ट्रेटजी एंड वेरियस मेनी अदर थिंग्स यू विल बी प्रोवाइडेड हेयर. सो इफ़ यू वॉन्ट योर सिस्टमेटिक प्रिपरेशन यू कैन एनरोल हेयर. सो इफ़ यू आर अ सीरियस कैंडिडेट सो आप लोग जो है ये कोर्स ले सकते हैं. आइए स्टार्ट करते हैं. लेट्स सी द फर्स्ट क्वेश्चन. द फर्स्ट क्वेश्चन इज विच अमंग द फॉलोइंग वाज द फर्स्ट साइट ऑफ द इंडस सिविलाइजेशन टू बी एक्सकवेटेड अर्ली इन द 20th सेंचुरी. सो इंडस सिविलाइजेशन में कौन ऐसा साइट था जो सबसे पहले जो है एक्सकवेट किया गया, सबसे पहले जो है उसको खोजा गया, डिस्कवर किया गया. सो इसमें जो है मैं आपको एक क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, साथ साथ कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज भी, एक्स्ट्रा जो है आपको इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड करूंगा, तो आपको जो है लगभग बहुत सारे क्वेश्चन जो है हो जाएंगे. सो विच वाज द फर्स्ट साइट दैट इज चुरहाद्रो, लोथल, कालीबंगा और हड़प्पा. एंड द आंसर इज हड़प्पा. सो हड़प्पा वॉज द फर्स्ट साइट विच वॉज डिस्कवर्ड बाय दयाराम सहनी इन 1921 एंड द सेकेंड साइट वॉज मोहनजोदारो विच वॉज discovered by Rakhal Das Banerjee in 1922. So these are the two most important sites which was discovered first. Harappa was on the bank of the river Ravi river ke bank par hai. Ye bhi Pakistan ka part hai aur Mohenjo-daro bhi Pakistan ka part hai. Now move on to next question. Who among the following was the last Lodi Sultan of Delhi who was defeated in the first battle of Panipat in 1526? So the 1526 mein jo hai pehla battle jo hua tha Babar aur jo hai kin ke beech hua tha, jisme jo hai Babar se wo haar gaye the. Who was the last Lodi Sultan? And Ibrahim Lodi, Behlol Lodi, Alauddin Hussein Lodi, Sikandar Lodi, and the correct answer is Ibrahim Lodi. So in the first battle of Panipat in 1526, Ibrahim Lodi was defeated by Babar, and after that battle Babur established the Mughal Empire in India. After that, in 1527, he fought the battle of Khanwa with Rana Sanga. Now move on to next question. Who among the following was the founder of the Indian National Congress? So Indian National Congress ke founder kaun thi? Gopal Krishna Gokhale, Ras Bihari Bose, Allan Octavian Home, Vimesh Chandra Banerjee, and the correct answer is Allan Octavian Home. So Indian National Congress was founded by Allan Octavian Home in 1885, and he was a retired civil servant. And the first chairman of this Indian National Congress was W.C. Banerjee, Bhumesh Chandra Banerjee, and that was held in Bombay. तो पहला जो है सेशन कहाँ हुआ था? बॉम्बे में. और W.C. Banerjee जो है इसके चेयरमैन थे. Now move on to next question. The partition of Bengal was announced by which Viceroy of India on 19 July 1905? So partition of India जो है किसने अनाउंस किया था? Viceroy उस वक्त कौन थे? Lord Curzon, Lord Irwin, Lord Wellington, Lord Harding. And the correct answer is Lord Curzon. So the partition of Bengal was announced by Lord Curzon on 1905, and this partition was implemented on 16th October 1905. Against this partition, Swadeshi movement was started on 7th August 1905. So ये जो है इसीलिए we celebrate Swadeshi Divas on this very date. Now move on to next question. What is the composition of the electoral college for the election of vice president of India? So this is the polity session basically. तो electoral college जो है vice president के election में कौन कौन vote करते हैं? Members of both the houses of the parliament, elected members of Lok Sabha, Rajya Sabha and state legislative assemblies, elected members of Lok Sabha and Rajya Sabha, member of Rajya Sabha only. And the correct answer is members of both the houses of the parliament. So members of दोनों members जो होते हैं, दोनों house के जो member होते हैं, both elected and nominated,
votes in the vice presidential election. And vice president is the ex officio chairman of the Rajya Sabha. Ex officio chairman होते हैं ये राज्य सभा का. President के election में जो vote करते हैं, that is elected member of Lok Sabha, Rajya Sabha and as a state legislative assembly and the members of Delhi and Puducherry. Now move on to next question. Which state enjoys the distinction of being the first linguistic state of India? तो सबसे पहला linguistic state कौन बना था? The first जो है language के basis पे state किसको बनाया गया था? आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल, केरल, तमिलनाडु. And the correct answer is आंध्र प्रदेश. So आंध्र प्रदेश is the first created linguistic state of India for Telugu speaking people. और ये कब बना था? In 1953 में जो है ये बना था. श्री रामलू जो है वो हंगर स्ट्राइक पर चले गए थे मद्रास से अलग होने के लिए, तमिल से अलग होने के लिए. उसके बाद ही आंध्र प्रदेश को है जो है 1953 में एक सेपरेट स्टेट बना दिया गया था. नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन. व्हाट इज़ द मिनिमम एज इन ईयर्स फॉर बिकमिंग द एमपी एट लोकसभा एंड राज्यसभा? तो लोकसभा के लिए क्या एलिजिबिलिटी है एमपी बनने के लिए, कितना एज चाहिए, और राज्यसभा के लिए कितना चाहिए? दैट इज 23 एंड 30 ईयर्स, 25 एंड 30 ईयर्स, 25 एंड 35 ईयर्स, 29 एंड 35 ईयर्स. And the correct answer is 25 and 30 years. So to become the MP of Lok Sabha, you need 25 years of age and 30 years for the Rajya Sabha. और local body के लिए आपको election लड़ने के लिए 21 years चाहिए age. Now move on to next question. The depletion in the ozone layer is caused by. So this is science question. Ozone layer का जो है depletion किससे हो रहा है? Ozone layer में जो है hole किससे हो रहा है? Carbon dioxide, nitrous oxide, methane, chlorofluorocarbon. And the correct answer is chlorofluorocarbon. So the major cause of the depletion of ozone layer is chlorofluorocarbon. और वो कहाँ से रिलीज होता है? आपके refrigerator से, आपकी AC से. And what is ozone layer? Ozone layer protect us from the harmful ultraviolet ray which could cause cancer. वो cancer वगैरह आपको skin cancer, eye disease जो है वो create कर सकता है, उससे हमें बचाता है. Now move on to next question. Which one of the following is the wettest place in India? So सबसे ज़्यादा wettest place कहाँ है इंडिया में, सबसे ज़्यादा बारिश कहाँ होती है, rainfall सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? That is चेरापुंजी, मौनसीराम, महाबलेश्वरम, उदागमंडलम. And the correct answer is मौनसीराम. So मौनसीराम is a village in the East Khasi Hills district of Meghalaya जहाँ सबसे ज़्यादा बारिश होती है. And this is the wettest place of the world. ये दुनिया का भी सबसे wettest place है, सबसे ज़्यादा बारिश दुनिया में भी यहीं होती है. Now move on to next question. Which one of the following is the first national park of India? तो इंडिया का पहला नेशनल पार्क कौन है? कन्हा नेशनल पार्क, सरिस्का नेशनल पार्क, मांदीपुर नेशनल पार्क, कॉर्बेट नेशनल पार्क. एंड द करेक्ट आंसर इज कॉर्बेट नेशनल पार्क. सो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क इज द ओल्डेस्ट नेशनल पार्क ऑफ इंडिया दैट वॉज एस्टैब्लिश्ड इन 1936 एज अ हेली नेशनल पार्क. और उसके बाद जो है बाद में इसका नेम चेंज कर दिया गया था, रीनेम्ड एज कॉर्बेट नेशनल पार्क. इंडिया का सबसे बड़ा नेशनल पार्क की बात किया जाए तो लार्जेस्ट नेशनल पार्क इज हेमिस नेशनल पार्क विच इज़ इन लद्दाख. ये कहाँ है? लद्दाख में है, जो कि सबसे लार्जेस्ट है. Now move on to next question. Which tax is levied on the annual income of individuals and entities in India? तो कौन सा tax जो है annual income पे आपको देना पड़ता है? Excise duty, service tax, customs duty, income tax. And the correct answer is income tax. So income tax is paid by individuals or entities depending on the level of earning or gains during a financial year. तो ये जो है that is a direct tax, आपको जो है direct tax paid करना पड़ता है, that is income tax. Indirect tax जो है GST वगैरह, that is a indirect tax. Now move on to next question. The Reserve Bank of India was established on. तो Reserve Bank of India जो है उसका establishment कब हुआ था? तो ये जो है 1 अप्रैल 1935, 12 जुलाई 1982, मई 26 2006, सितंबर 30 2005. And the correct answer is 1 अप्रैल 1935. So the Reserve Bank of India, which was established by 1934 Act on 1 अप्रैल 1935 को establish हुआ था 1934 RBI Act के थ्रू. And it was the first, and this bank was nationalized in 1949. And the first governor of this RBI was Osborne Smith. And the first Indian governor was C.D. Deshmukh. And the current governor अभी कौन है? Current governor है, that is Shaktikant Das. Now move on to next question. Which year saw the establishment of NABARD? तो NABARD का establishment कब हुआ था? 1975, 1982, 1982, 1985. And the correct answer is now 1982. So NABARD was established on July 12, 1982 with the goal of promoting sustainable and equitable agriculture and rural development in the country. And NABARD जो है आपको agriculture field में loan provide करता है.
नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्सरे वेयर डिस्कवर्ड बाय, तो एक्सरे किसने डिस्कवर किया था? वैन लुई, बैकरल, मैरिक्यूरी, रोएंटजेन। द करेक्ट आंसर इज रोएंटजेन। सो एक्स रेडिएशन कम्पोज ऑफ एक्स रेज इज अ फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। इन मेनी लैंग्वेज एक्स रे रेडिएशन इज कॉल्ड रोएंटजेन रेडिएशन, और ये जो है उन्होंने डिस्कवर किया था, इसलिए उनके नाम पर कहा जाता है एक्स रे जो है रोएंटजेन ने डिस्कवर किया था। ये साइंस का क्वेश्चन है। नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, एन एनीमोमीटर मेजर्स विच ऑफ द फॉलोइंग, तो एनीमोमीटर क्या मेजर करता है? स्पीड ऑफ सेटेलाइट्स, स्पीड ऑफ लाइट, स्पीड ऑफ वाटर करेंट, स्पीड ऑफ विंड। एंड द करेक्ट आंसर इज स्पीड ऑफ विंड। सो एनीमोमीटर इज अ डिवाइस यूज फॉर मेजरिंग विंड स्पीड। सो ये जो है विंड स्पीड जो है मेजर करता है। एनीमोमीटर वॉज गिवन बाय लियोन बटिस्टा अल्बर्टी इन 1450, जो है इन्होंने ये चीज़ बनाया था। एनीमोमीटर जो है वो एक मेजरिंग डिवाइस है जो कि स्पीड ऑफ विंड को वो मेजर करता है। नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, हु डिस्कवर्ड द न्यूट्रॉन, सो विच पर्सन डिस्कवर्ड द न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन की डिस्कवरी किसने की? नील्स बोर, जेम्स चैडविक, अर्नेस्ट रदरफोर्ड, जे जे थॉमसन। एंड द करेक्ट आंसर इज जेम्स चैडविक। सो जेम्स चैडविक डिस्कवर द न्यूट्रॉन इन 1932। आप इलेक्ट्रॉन की बात करें तो इलेक्ट्रॉन वॉज डिस्कवर्ड बाई जे जे थॉमसन, एंड दिस प्रोटोन वॉज डिस्कवर्ड बाई गोल्ड स्टीन, और दीज आर द सब एटमिक पार्टिकल्स। न्यूट्रॉन्स आर न्यूट्रल इन चार्ज एंड इलेक्ट्रॉन्स आर निगेटिवली चार्ज एंड प्रोटोन्स आर पॉजिटिवली चार्ज, एंड प्रोटोन्स एंड न्यूट्रॉन बोथ फॉर्म द न्यूक्लियस ऑफ एन एटम, ये दोनों मिलकर न्यूक्लियस बनाता है। नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, विच मेटल इज एडेड टू कॉपर टू क्रिएट ब्रॉन्ज, तो ब्रॉन्ज एलॉय बनाने के लिए कौन से मेटल कॉपर में ऐड करते हैं? जिंक, निकेल, टीन, एल्यूमिनियम। एंड द करेक्ट आंसर इज टीन। सो ब्रॉन्ज इन एलॉय ऑफ कॉपर एंड टीन नोन फॉर इट हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस इन टूल्स एंड वेपनरी, और जो ब्रॉन्ज में अगर कॉपर में अगर टीन को ऐड करेंगे तो वो क्या बनेगा? ब्रॉन्ज। अगर यही कॉपर में हम लोग जिंक को ऐड करेंगे तो क्या बन जाएगा? दैट इज ब्रास। सो डोंट गेट कन्फ्यूज, जेड जो है जिसमें नहीं होगा उससे जिंक बनेगा। नेक्स्ट, द स्टडी ऑफ द स्ट्रक्चर, फंक्शन एंड एवोल्यूशन ऑफ जीन्स इज नोन एज, तो इनके स्टडी को क्या कहते हैं? बॉटनी, जेनेटिक्स, एनाटोमी, वायरोलॉजी। एंड द करेक्ट आंसर इज जेनेटिक्स। सो जेनेटिक्स इज द ब्रांच ऑफ बायोलॉजी दैट इन्वॉल्व द स्टडी ऑफ जीन्स, देयर स्ट्रक्चर, फंक्शन एंड हाउ ट्रेट्स आर इनहेरिटेड एंड पास डाउन फ्रॉम वन जनरेशन टू नेक्स्ट। आपका जो कैरेक्टर है, फिजिकल कैरेक्टर जो है, वो है आपके जो जीन्स है वो कैसे ट्रांसफॉर्म होते हैं एक जनरेशन से दूसरे पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में, वो जो है हम इसमें पढ़ते हैं जेनेटिक्स में। Now move on to next question, which scientist is credited with the theory of evolution by natural selection? So natural selection का theory किसने दिया था? Which scientist has given this theory? Charles Darwin, Gregor Mendel, Alfred Russel Wallace, John Baptist Lamarck, and the correct answer is Charles Darwin. So Charles Darwin along with Alfred Russel Wallace independently developed the theory of evolution by natural selection in the 19th century, और जो है ऑरिजिन ऑफ ए स्पेसीज जो है बुक इन्होंने लिखा था जिसमें सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट उन्होंने बताया था कि कैसे जो है अडोप्ट करेंगे तभी नेचर में सर्वाइव कर सकते हैं। नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, वॉट इज द बेसिक स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म, तो किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का एक बेसिक स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट क्या होता है? मॉलिक्यूल, सेल, टिश्यू, ऑर्गेन। एंड द करेक्ट आंसर इज सेल। सो सेल्स आर द फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ, दे वेरी इन स्ट्रक्चर एंड फंक्शन बट शेयर द कॉमन कैरेक्टरिस्टिक ऑफ बीइंग द बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, एंड दिस सेल्स आर डिस्कवर्ड बाय जो है रॉबर्ट हुक ने इसको डिस्कवर किया था, रॉबर्ट हुक। सेल्स में न्यूक्लियस होता है एंड दिस न्यूक्लियस वाज डिस्कवर्ड बाय रॉबर्ट ब्राउन। नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, नाटो इज अ मिलिट्री अलायंस प्राइमरली फॉर द डिफेंस ऑफ, तो नाटो जो है वो किसके लिए जो है वो बनाया गया था? एशिया, यूरोप एंड नॉर्थ अमेरिका, मिडिल ईस्ट, अमेरिका, अफ्रीका। एंड द करेक्ट आंसर यूरोप एंड नॉर्थ अमेरिका। सो नाटो इज अ मिलिट्री अलायंस, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, एंड 31 कंट्रीज फ्रॉम यूरोप एंड नॉर्थ अमेरिका फॉर्मड इन 1949। नाउ स्वीडन इज ऑल्सो द पार्ट ऑफ द नाटो, दैट इज 32 कंट्री अब हो चुका है। सो नाटो जो है आपको ये सोवियत यूनियन के अगेंस्ट जो है ये बनाया गया था उसको काउंटर करने के लिए। नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, द G7 ग्रुप ऑफ 7 कंसिस्ट ऑफ इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशंस, विच कंट्री इज नॉट मेंबर, सो G7 के इसमें से मेंबर कौन नहीं है? जापान, कैनेडा, चाइना, जर्मनी। एंड द करेक्ट आंसर इज चाइना। सो G7 कंसिस्ट ऑफ 7 ग्रुप, पहले रशिया भी इसका पार्ट था, दैट्स वाई इट इज नोन एज G8, बट इन 2014 रशिया वॉज रिमूव्ड फ्रॉम द ग्रुप। नाउ देर आर 7 ग्रुप्स एंड दीज आर द डेवलप्ड कंट्री ग्रुप, दैट इज कैनेडा, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जापान, यूनाइटेड किंगडम एंड द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। दिस कंसिस्ट ऑफ G7 ग्रुप। नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, द हेग इज होम टू विच इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फोकस्ड ऑन लीगल डिस्प्यूट रेजोल्यूशन, तो हेग जो है वो किसका ऑर्गेनाइज, कहाँ किसका हेडक्वार्टर है हेग में, किस ऑर्गेनाइजेशन का? ICJ, ICC, ITLOS, WTO। एंड द करेक्ट आंसर इज ICJ। सो द इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस इज द प्रिंसिपल जुडिशियल ऑर्गेन ऑफ द यूनाइटेड नेशन एंड इट वॉज एस्टैब्लिश्ड इन 1945 एंड इट्स हेडक्वार्टर इज इन
हेग नीदरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है, और ये जो है सेटल जो है वो क्या करता है, दो नेशन के डिस्प्यूट को सेटल करता है जो है इंटरनेशनल कोर्ट्स ऑफ जस्टिस। जितने भी यूएन के ऑर्गेन हैं, अदर फाइव ऑर्गेन्स, उनका हेडक्वार्टर जो है दैट इज़ इन न्यूयॉर्क। दिस इज द ओनली ऑर्गेन विच इज आउटसाइड द न्यूयॉर्क, जो कि हेग नीदरलैंड में है। नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, हु एस्टैब्लिश द नोबेल प्राइज। सो नोबेल प्राइज किसने एस्टैब्लिश किया था? अल्फ्रेड नोबेल, अल्बर्ट आइंस्टाइन, मैरी क्यूरी, आइजक न्यूटन। एंड द करेक्ट आंसर इज अल्फ्रेड नोबेल। सो अल्फ्रेड नोबेल वॉज एन इन्वेंटर, एंटरप्रेन्योर, साइंटिस्ट एंड बिजनेस मैन हु ऑल्सो रोट पोएट्री एंड ड्रामा, एंड ही डिस्कवर्ड डायनामाइट। डायनामाइट इन्होंने डिस्कवर किया था, और इन्होंने ही अपने नाम पर जो है ये अवार्ड जो है अनाउंस किया, दैट इज़ इन 1895 जो है। दीज अवार्ड्स जो है सिक्स फील्ड में दिया जाता है अभी, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, फिजियोलॉजी या मेडिसिन में, लिटरेचर और पीस एंड इकोनॉमिक्स। दीज सिक्स फील्ड में जो है ये अवार्ड आपको दिया जाता है। नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, हु वाज अवार्डेड द नोबेल पीस प्राइज फॉर 2023। सो दिस इज द करंट अफेयर क्वेश्चन, नोबेल पीस प्राइज जो है इस बार 2023 का किनको दिया गया है? ए आई गो, बेटी विलियम्स, हेनरी किसिंजर, नरगिस मोहम्मदी। एंड द करेक्ट आंसर इज नरगिस मोहम्मदी। सो ईरानियन एक्टिविस्ट नरगिस मोहम्मदी वाज अवार्डेड द नोबेल पीस प्राइज फॉर 2023 फॉर हर रिलेंटलेस फाइट अगेंस्ट द ऑपरेशन ऑफ वुमेन इन ईरान। सो शी हैज बीन अवार्डेड विद द नोबेल पीस प्राइज ऑफ 2023। नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, हु वॉज द फर्स्ट इंडियन टू विन रैमन मैक्सेसे अवार्ड। तो पहले इंडियन कौन बन गए हैं जिन्होंने रैमन मैक्सेसे अवार्ड जो है वो जीते थे? सत्यजीत रे, विनोबा भावे, एम एस सुब्बुलक्ष्मी, अरुण शोरी। एंड द करेक्ट आंसर इज विनोबा भावे। सो द फर्स्ट इंडियन टू विन द रैमन मैक्सेसे अवार्ड वॉज विनोबा भावे इन द ईयर 1958 अंडर द कैटेगरी ऑफ कम्युनिटी लीडरशिप। एंड विनोबा भावे वॉज द फॉलोवर ऑफ गांधी जी। ही वॉज द फर्स्ट सत्याग्रही ड्यूरिंग द इंडिविजुअल सत्याग्रह इन 1940। तो 1940 में गांधी जी ने इंडिविजुअल सत्याग्रह जो स्टार्ट किया था, उसमें पहले सत्याग्रही विनोबा भावे ही थे। एंड द सेकंड सत्याग्रही वॉज जवाहरलाल नेहरू। एंड ही स्टार्टेड द भूदान मूवमेंट, दैट इज लैंड ग्रांट मूवमेंट आफ्टर द इंडिपेंडेंस। नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, विच इंडियन लैंग्वेज इज रिटन इन देवनागरी स्क्रिप्ट। तो देवनागरी स्क्रिप्ट में कौन सा इंडियन लैंग्वेज लिखा जाता है? तमिल, कन्नड़, हिंदी, बंगाली। एंड द करेक्ट आंसर इज हिंदी। सो हिंदी इज रिटन इन द देवनागरी स्क्रिप्ट विच इज ऑल्सो यूज फॉर सेवरल अदर लैंग्वेजेज लाइक संस्कृत एंड मराठी। सो देवनागरी स्क्रिप्ट जो है हिंदी के लिए यूज होता है। नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, संगम लिटरेचर डेटिंग बैक टू एंशियंट टाइम्स इज एसोसिएटेड विद विच क्लासिकल लैंग्वेजेस। सो संगम लिटरेचर जो है वो किसके लिए था? संगम जो है लैंग्वेज, संगम जो एज था, दैट इज फॉर द डेवलपमेंट ऑफ विच लैंग्वेज? तेलुगु, संस्कृत, तमिल, मराठी। एंड द करेक्ट आंसर इज तमिल। सो संगम लिटरेचर कवरिंग डाइवर्स सब्जेक्ट इन रिटन इन तमिल। नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, विच टेम्पल इन उड़ीसा इज नोन फॉर इट्स एनुअल रथ यात्रा ड्यूरिंग विच द डाइटीज आर टेकन ऑन अ चैरियट प्रोसेशन। लिंगराज टेम्पल, जगन्नाथ टेम्पल, कोणार्क सन टेम्पल, मुक्तेश्वर टेम्पल। एंड द करेक्ट आंसर इज जगन्नाथ टेम्पल। सो जगन्नाथ टेम्पल इन पुरी इज फेमस फॉर इज रथ यात्रा, वेयर द डाइटीज लॉर्ड जगन्नाथ, लॉर्ड बलभद्र एंड देवी सुभद्रा आर टेकन ऑन ग्रैंड चैरियट प्रोसेसर। तो ये जगन्नाथ टेम्पल पुरी उड़ीसा में है जहाँ पे ये रथ यात्रा जो है निकाला जाता है। आपको लिंगराज टेम्पल भी भुवनेश्वर उड़ीसा में है, और कोणार्क सन टेम्पल ये भी उड़ीसा में है। एंड दिस कोणार्क टेम्पल इज अ सन टेम्पल एंड इट इज नोन एज ब्लैक पगोड़ा, इसको ब्लैक पगोड़ा भी कहते हैं। नाउ मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन, एंड दिस इज द लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस सेट, दैट इज 30 क्वेश्चन सेट है आपको जनरल नॉलेज में, और ये लास्ट क्वेश्चन है। इसी तरह के क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आते हैं। इन विच ऑफ द फॉलोइंग फेस्टिवल्स आर बोट रेसेज आर स्पेशल फीचर्स। तो इसमें से बोट रेसेज जो है किस फेस्टिवल का सबसे स्पेशल फीचर है? पोंगल, नवरात्रि, रंगाली बिहू, ओनम। एंड द करेक्ट आंसर इज ओनम। सो बोट रेसेज आर अ स्पेशल फीचर इन द फेस्टिवल ऑफ ओनम। ओनम फेस्टिवल जो है एक ट्रेडिशनल हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है जो कि केरल में सेलिब्रेट किया जाता है। सो दीज आर द 30 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन। आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसी तरह के क्वेश्चन आए हुए हैं। सो ये जो है हमने डिस्कस किया इस सेशन में। तो ये जो है आप लोगों को, आप अगर फिर से आप सिस्टमेटिक स्टडी करना चाहते हैं तो आप जो है हमारे ऑनलाइन कोर्सेज या ऑफलाइन कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। अगर ऑनलाइन कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कॉल करके कंटेक्ट कर सकते हैं। इफ़ यू आर गोइंग टू इनरोल थ्रू द ऑफलाइन कोर्सेज देन यू कैन विजिट अवर सेंटर बोरीवली, बसई, दादर, थाने। और आप लोग जो है लिंक ज़रूर चेक कर लें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड किया गया है, तो वहाँ से जो है आपको सब कुछ जो है आपको पता चल जाएगा। वहाँ से आप जाकर साइट को देख सकते हैं। यू कैन विजिट अवर साइट हियर, दैट इज़ manuvar.edu.com। और यहाँ पर जाकर आप बाई ऑनलाइन में जो है बी एड एंट्रेंस एग्जामिनेशन में जाएंगे तो आपको जो है यहाँ पर फुल कोर्स का पैकेज आएगा, सो पैकेजेस, या यू कैन बाई दीज पैकेजेस लाइक MHBE EDCET 2024 प्रोग्राम इन विच यू आर विल बी प्रोवाइडिंग वीडियो लेक्चर, मॉक टेस्ट प्लस हैंड आउट्स। डेमो पैकेज भी आप ले सकते हैं, या फिर जो है आपको 2025 का जो है पैकेज आप ले सकते हैं, दैट वीडियो लेक्चर, मॉक टेस्ट प्लस हैंड आउट जो है आपको प्रोवाइड किया जाएगा इसमें। तो ये जो है पैकेज आप
यहाँ से ले सकते हैं, या फिर आप अगर स्टडी मटेरियल जो है ले सकते हैं यहाँ से, तो बीएड का जो है स्टडी मटेरियल आप बाई कर सकते हैं यहाँ पर से, एमएच बीएड अदर्स जो है यहाँ पर जाकर आप डिटेल देख सकते हैं। और फिर जो है नहीं तो आप जो है सेक्शनल कोर्स भी ले सकते हैं, सेक्शनल कोर्स इस हेयर दैट लाइक बीएड जो है जीके करंट अफेयर का जो है सेक्शनल कोर्स है। आपको और भी सब्जेक्ट का आप लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, दैट इज़ लाइक इंग्लिश रीजनिंग, तो सभी का जो है यहाँ पर आपको सेक्शनल जो है आपको कोर्स भी मिल जाएगा। फिर आप अगर मॉक टेस्ट कर देना चाहते हैं तो मॉक टेस्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर एग्जामिनेशन। अगर आप मॉक टेस्ट का जो है से देना चाह रहे हैं तो मॉक टेस्ट जो है आप यहाँ से जो है मॉक टेस्ट का पैकेज जो है बाई कर सकते हैं। तो दीज आर द मॉक टेस्ट पैकेज, तो इसको जो है आप आराम से जो है कॉन्टेक्ट कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन भी आप बाई कर सकते हैं। सो यहाँ से जो है आप मेरे हमारे साइट पर आकर जो है manuva.edu.pe आप जाएंगे बाई ऑनलाइन पे, तो यहाँ पे बीएड एंट्रेंस एग्जामिनेशन में जाकर जो है आप सारी चीज़ें देख सकते हैं। यहाँ पे फुल कोर्स, मॉक टेस्ट, सेक्शनल कोर्स, बुक स्टडी मटेरियल्स, ये सारी चीज़ें अवेलेबल है ऑन अ रिजनेबल रेट, और आपको जो है बहुत अच्छे से यहाँ जो है से फुल जो है आपको तैयारी भी हो सकती है। फुल कोर्स लेना चाहते हैं तो बहुत बेटर है, अगर आप तैयारी स्टार्ट करना चाहते हैं सो दिस इज़ वेरी वेरी गुड, आप इसको पूरा तरह से जो है ले सकते हैं। सो विद दैट वी विल कंक्लूड द सेशन हियर। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे, सी यू इन द नेक्स्ट सेशन, टिल देन गुड बाय।